वंदे मातरम। नमस्कार, मैं मोनिका साहू। आज की वीडियो है सीतोपलादी चूर्ण, जो खांसी जुखाम सबके लिए रामबाण औषधि है। इसके लिए सामग्री क्या क्या चाहिए? इलायची, हरी इलायची लेनी है। हरी इलायची के गुण क्या क्या है? हरी इलायची की तासीर ठंडी होती है, ये शीतल होती है, ये हमें भूख को भी जगाती है और हमारे कफ को भी शांत करती है। दूसरी औषधि है पीपली। पीपली हमें लेनी है, या इसको पीपल भी कहते हैं या छोटी पीपली के नाम से जानते हैं, छोटी पीपल भी बोलते हैं। इसका काम, ये तासीर की खुश्क है, गर्म तासीर की है, इसलिए इसको सर्दी जुकाम में बहुत प्रयोग किया जाता है। ये हमारे रसोई घर का एक सर्दियों का मुख्य अंग है, मसालों में कहो या औषधि में कहो। आगे लिया है मैंने वंशलोचन। वंशलोचन बांस के पेड़ से बनता है और ये क्रिस्टल की तरह सफ़ेद सफ़ेद होता है, छोटे छोटे टुकड़े। ये वंशलोचन लिया। अगली सामग्री ली मैंने दालचीनी। दालचीनी को हम सब जानते ही हैं, ये अक्सर लोग इसको मसालों के रूप में प्रयोग करते हैं और ये दालचीनी बहुत अच्छा काम करती है हमारे शरीर के लिए, और सर्दी जुकाम में ये रामबाण औषधि मानी जाती है दालचीनी को। अगली सामग्री मैंने ली है मिश्री, जिसको धागे वाली मिश्री या देसी खांड या जो भी कहोगे के नाम से भी जाना जाता है। ये डले के रूप में या बड़े बड़े हिस्सों में बनती है और इसके बीच में धागा लगाया हुआ होता है, इसलिए इसको धागा वाली मिश्री बोलते हैं। ये थोड़ा सा मटमैले रंग की होती है। इन सब को मैंने कूट पीस कर चूर्ण बना लिया। ये थोड़ा महीन बनाना था तो मैंने इसके लिए कूटा पहले इमाम में, फिर नहीं कूटा गया उतना तो फिर मैंने इसको मिक्सी में चलाया, तब ये इतना फाइन पाउडर हुआ, ये एकदम महीन पाउडर हुआ। अब इसकी मात्रा कितनी लेनी है? 1 से 3 ग्राम की मात्रा लेनी है। दिन में 2 से 3 बार सेवन करना है। इससे जुकाम भी ठीक होता है, खांसी भी ठीक होती है, भूख भी अच्छी लगती है और पाचन शक्ति पे भी ये काम करती है, पाचन शक्ति को भी बढ़ाती है। और मैं ये चूर्ण हमेशा घर में रखती हूँ। जब भी कोई समस्या होती है तो मैं इस चूर्ण का सेवन करवाती हूँ। आप भी सब अपने घर में बनाकर ज़रूर रखें। और जो मैंने ये सामग्रियाँ डाली है, इसकी मात्रा मैं आपको डिस्क्रिप्शन में लिख दूंगी, आप वहाँ से आराम से पढ़ सकते हैं। वंदे मातरम। जय गौ माता, जय जवान, जय किसान। राजू भाई अमर रहे।